आइडियाज़ ग्रुप दिल है कहाँ की जानिब से एक और अदना सी काविश। उम्मीद है आपको पसंद आएगी। तौहीने इश्क। ये तो तौहीने इश्क है। हाँ, ये तो तौहीने इश्क है कि तुझे भुला दें हम। ये तो तौहीने इश्क है कि तुझे भुला दें हम। मोहब्बत में लगे ज़ख्म किसी और को दिखा दें हम। ख्वाहिश ये है उनकी कि न करें अब याद उन्हें। ख्वाहिश ये है उनकी कि न करें अब याद उन्हें। ये तो तब ही होगा मुमकिन अगर खुद को मिटा दें हम। कैसे मुमकिन है ये, कैसे मुमकिन है ये, मैं रहूं वो न रहे मुझ में। कैसे मुमकिन है ये, मैं रहूं वो न रहे मुझ में। सबको क्यों न अब ये बात समझा दें हम। तेरी याद की लोग न होने देंगे कभी मध्यम। तेरी याद की लोगों न होने देंगे कभी मध्यम। आतिशे इश्क से चाहे फिर इरफान अपना हाथ जला दें हम। आतिशे इश्क से चाहे फिर इरफान अपना हाथ जला दें हम। हाँ, अपना हाथ जला दें हम। दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन पे क्लिक करें ताकि सारी वीडियोस आप तक बर वक्त पहुंच सकें। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें और दोस्तों में शेयर करें। शुक्रिया।